हेलो दोस्तों, मेरा नाम जितेंद्र सिंह है और मैं यहाँ IST में पिछले 1 मंथ से मोबाइल रिपेयरिंग का काम सीखने आ रहा हूँ और यह मेरा 1 मंथ पूरा हो चुका है। इसमें मेरा हार्डवेयर का जो काम है वो कंप्लीट हो चुका है। अब सॉफ्टवेयर का है जो अभी रनिंग में चल रहा है। और यहाँ आने से पहले मेरे को कुछ नहीं आता था। अब यहाँ आने के बाद मैं मेरा अपना खुद का बिजनेस, हार्डवेयर का खुद का बिजनेस कर सकता हूँ और मोबाइल सॉफ्टवेयर का जो अभी वो रनिंग में चल रहा है। इसके लिए मैं IST को धन्यवाद देना चाहता हूँ।